हे गाइस, विंटर आते ही कोल्ड कफ हो जाता है, तो आज मैं आपके साथ एक काढ़ा शेयर करूंगी। उससे आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा। 1 कप आपको पानी लेना है। पानी जब हल्का सा गर्म हो जाए तो उसमें आपको अदरक डालना है, थोड़ी सी हल्दी डालनी है, थोड़ा सा नमक डालना है। उसके बाद आपको डालना है थोड़ी सी दालचीनी, फिर काली मिर्च, लौंग, उसके बाद थोड़ा सा गुड़ डालना है आपको, और फिर आपको डालना है थोड़ा सा गिलोय लकड़ी है, उसको कूट के मैंने इसमें डाल दिया। अच्छे से बॉईल कर दीजिए। उसके बाद आपको छान लेना है। इस टाइम पे मेरी मम्मी को कोल्ड कफ हो गया तो मैंने उनको काढ़ा दिया। तो पीने के बाद मैंने कहा था 1 घंटे के लिए आपको रेस्ट करना है। 1 घंटे के बाद उनको काफ़ी हद तक रिलीफ मिला था। अगर आपके घर में किसी को कोल्ड कफ हो चुका है तो इस काढ़ा को बनाकर आप पीजिएगा, आपको तुरंत रिलीफ मिलेगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय बाय, टेक केयर।